टॉक नोटिफिकेशन साउंड डाउनलोड। नोटिफिकेशन का साउंड अगर आपको अच्छा लगता है एस्ट्रोटॉक के, तो आप इसे कैसे डाउनलोड करेंगे? ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल गाइस, अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। सो यहाँ पे आपको कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना, एस्ट्रोटॉक टैगिंग नोटिफिकेशन साउंड बाय कोरा, डाउनलोड लेटेस्ट एस्ट्रोटॉक रिंगटोन वगैरह वगैरह। तो काफ़ी सारी वेबसाइट्स यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी, एस्ट्रो नोटिफिकेशन साउंड बाय वगैरह वगैरह। तो जैसे कि फर्स्ट वेबसाइट है, यहाँ से मैं डाउनलोड करना चाहता हूँ। यहाँ पे आप इसको सुन सकते हैं। डाउनलोड पे क्लिक करके जो इस तरीके से इजीली आप एस्ट्रोटॉक की नोटिफिकेशन साउंड को डाउनलोड कर सकते हैं।